लेना पड़ेगा उसका EMI बाईपास करने के लिए। कौन था? J20 का डायरेक्ट EEPROM पे वो कपलर को लगा के एडाप्टर लगा ये देखो, ये आपका ECM है, चेक इंजन लाइट। ये चेक इंजन लाइट, ये आपका 1832 फॉल्ट कोड आ रहा है, जबकि आप बोल रहे कि आपका ईमो बाईपास है, तो फिर 1832 फॉल्ट कोड नहीं आने होना। ये स्कैन, ये फॉल्ट कोड क्लियर, उसके बाद भी 1832 फॉल्ट कोड आ रहा है, तो आपका गाड़ी चालू नहीं होगा। ये 1832 ये जो फॉल्ट कोड है ये क्लियर करेंगे तब होगा। ये 193 वगैरह जान दो, 1832 जो ऊपर वाले फॉल्ट कोड है वो क्लियर मांग चाहिए।